गुवाहाटी में देखना चाहिए ना कि वहाँ एलपीजी कितना सस्ता है और यहाँ पेट्रोल कितना महंगा। बारह साड़ी ओढ़ने बिछाने के दाल चावल पूरा जगह सब एनआयटी के अंडर में आता है। एक थेंब पाणी नाही येत। नुकसान झालेली पराठी आहे. मी कुण्या प्रकारे जगावं ह्याच माझा मोठा प्रश्न आहे. देश का जो मेन प्रॉब्लम है ये कास्ट प्राइवेट में भी रिजर्वेशन होना चाहिए. इसके लिए हमें को सड़क पर आना पड़े. प्रशासन इसके ऊपर कोई ख्याल देते नहीं है. आवाज आपकी। नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आवाज आपकी में। इस समय हम उल्लासनगर में खड़े हैं। हम यहां पर लोगों की समस्याओं से आपको रूबरू कराने की कोशिश करेंगे। जिस तरीके से कैमरामैन नितिन से मेरा अनुरोध है, एक बार कैमरा घुमाकर यहां पर लोगों को दिखाएं कि किस तरीके से लोग अपनी समस्याओं को बताने के लिए यहां पर इकट्ठा हुए हैं। आखिर क्या क्या उनके इलाके में दिक्कत हो रही है, आखिर किस तरीके से नगर सेवक उनके इलाके में काम कर रहा है, क्या वो अपने यहाँ के जो बाबू हैं उनके काम से खुश हैं, या जिस तरीके की उनकी समस्याएं लगातार बनी हुई हैं, इन 5 सालों में नगर सेवक द्वारा उनके इस इलाके में कितना काम हुआ है, हम इसका जायजा लेंगे। यहाँ पर कई ऐसे लोग हैं जो यहाँ की समस्याओं से कई दिनों से जूझ रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज़ सुनने वाला अब तक यहाँ पर कोई आया नहीं है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम। यहाँ पर हमारे साथ कमलेश यादव जी मौजूद हैं, जो एक कार्यकर्ता के तौर पर अपने इलाके में लोगों की समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करते हैं। अपने तरीके से हर वो मुमकिन कोशिश करते हैं कि लोगों को जो तकलीफ हो रही है उससे उन्हें निजात मिल सके। कमलेश जी, सबसे पहले आपसे शुरुआत करेंगे। सबसे पहले बताइए कि इस इलाके में क्या क्या दिक्कतें हैं लोग? इस इलाके में हमारे इधर सबसे पहले तो पानी की सबसे बड़ी समस्या पानी की है। पानी हफ्ते में आज भी पूरी झील लबालब भरी हुई है, तो भी पानी हफ्ते में सिर्फ 2 दिन आता हुआ है। पानी हफ्ते में 2 दिन आता है खाली, और लोगों वो भी पानी आता है तो कभी 2 बजे रात को, 3 बजे रात को। यहाँ के लोग दिन भर, यहाँ ज़्यादा करके लोग दिहाड़ी मजदूर लोग हैं और दिन भर मेहनत करके रात को सोते हैं, और पानी 2 बजे 3 बजे आता है यहाँ। और 3 बजे आने के बावजूद भी आधे लोग को पानी यहाँ नहीं मिलता है। ये सबसे बड़ी समस्या पानी की यहाँ है। और यहाँ बाथरूम की समस्या, सबसे ज़्यादा बाथरूम की समस्या है। बाथरूम हाल ही में 2-2, 6-6 महीना बाथरूम बने हुए हैं। लोगों को लाखों रुपए के टेंडर से पास हुए बाथरूम बने हुए हैं, फिर भी वो 6 महीने में पूरी तरह ध्वस्त हो गए हैं। पूरी टाइल्स, दरवाज़ा, यहाँ अधिकतर बाथरूम में दरवाजे नहीं हैं। पानी, रोडों में खड्डे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे कुछ पानी की सुविधा की वजह से अगर अपना हैंडपम्प लगाया हुआ है, वो भी पूरी तरह ध्वस्त हो चुका है। मैंने कम से कम 10 बार अर्जी दिया हूँ। यहाँ पानी की समस्या ये है, लेकिन महानगर पालिका कोई सुनवाई नहीं करता है। यहाँ का नगर सेवक जो एमएलए है, एमएलए हमारी ज्योति कलानी जी है, उनका लड़का ओमी कलानी जी हैं, लेकिन कुछ भी ध्यान नहीं दिया जाता। इस वार्ड में कुछ भी ध्यान नहीं दिया जाता है। ये बहुत बड़ी समस्या है। इस वार्ड में ऐसी समस्या बहुत है। खड्डे हैं रोडों में, गटर तो ना के बराबर बने हुए हैं। और जो है अपने संडास की, सबसे ज़्यादा संडास की प्रॉब्लम है। संडास की लीकेज, पूरे घरों में लीकेज हो रही है। नीचे देखेंगे आप, नीचे साइड दिखाए होंगे, पूरी संडास नई 10 लाख 15 लाख रुपए टेंडर के हिसाब से भरे हुए हैं और पास हुआ है, लेकिन तुरंत बनाने के बाद भी वो लीकेज हो रहे हैं। बिल्कुल, जिस तरीके से यहाँ पर हम रुक कराएंगे आपका कैमरामैन से कि देख सकते हैं आप कि वो वहाँ पर बाथरूम बना हुआ है। आपको हम ये बाहर से उसका नज़ारा दिखाने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस तरीके से यहाँ का ये बाथरूम है। यहाँ पर लोग जा नहीं सकते क्योंकि दरवाजे भी नहीं है इस तरीके से, या उसके साफ सफाई को भी आप देख सकते हैं किस तरीके से साफ सफाई है, या जिस तरीके से लोग यहाँ पर सार्वजनिक बाथरूम में जाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनके घरों में जो बाथरूम बना हुआ है वो लबालब भरा होता है, क्योंकि उसकी साफ सफाई की जिम्मेदारी जो यहाँ के बीएमसी वगैरह सब संभालते हो, कोई भी इस पर ध्यान नहीं दे रहा है। यहाँ तक कि वो काफ़ी लीकेज हो जाता है, इसकी वजह से उन्हें घरों के बाहर आना पड़ता है। यहाँ अगर हम गंदगी की बात करें या रोड की बात करें, लगातार ये चीज़ें हो रही हैं। जिस तरीके से ये यहाँ का गड्ढा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ये छोटी सी सड़क है जाती है, ये पानी का पाइप है जो फूटा हुआ है। दिन भर यहाँ पर पानी जो है भर जाता है। स्कूली बच्चे जो हैं यहाँ से आने जाने का काम करते हैं। काफ़ी दिक्कत जो है यहाँ पर खास करके कहें तो हम बच्चों को होती है, क्योंकि ये छोटी सड़क है, यहाँ से बड़ी ट्रक और गाड़ियाँ भी जो है गुजरती हैं। इसकी वजह से लोग भी यहाँ पर परेशान है। चाचा, कितने सालों से आप यहाँ पे रह रहे हैं? कम से कम 40 साल हो गया। क्या क्या दिक्कत है? सब परेशानी है। पहले बात तो ये बाथरूम तोड़ा है, बाथरूम नया बनाया है, वो कुछ काम का नहीं। इतना कचरा, इतना मच्छर है, ये सब है। और पानी हफ्ता खराब हुआ, हफ्ता का ना कोई सुनवाई है, तोड़ फोड़ हो गया है। पूरा घर में पानी आता है संडास का, और सब संडासों का तकलीफ है। पानी का समस्या पहले है, और हर चीज़ का गटर है। आधा नाला बना है, आधा नहीं बना है, आधा छोड़ा उसे, आधा रखा। फायदा क्या हो? फिर कचरा वापस उसमें ही जाएगा ना।
बनाने का तो पूरा काम करो, नहीं छोड़ दो, जैसा वैसे रहने दो। जिस तरीके से काम जो है नाम के लिए किया जा रहा है, उनका कहना है कि काम करें तो पूरा करें या उसे ना ही करें। यहाँ पर हमारे साथ में महिलाएं भी बनी हुई हैं, हम उनसे जानेंगे कि आखिर क्या दिक्कतें हैं, उनको क्या क्या समस्या होती है घर में जब आप रहते हैं। सबसे बड़ी तो पानी की समस्या है, क्योंकि ना कोई टाइम है ना उसका कोई वक्त है, कब आएगा कब नहीं। कभी नींद हराम करके उठना पड़ता है, कभी पानी मिलता है कभी मिलता नहीं, और सुबह में कभी 2 बजे कभी कोई टाइम। उसके अलावा फिर बाथरूम की बहुत बड़ी समस्या है। आज 4 साल से वहाँ लाइट भी नहीं है, अंधेरे में हम लोग आते हैं जाते हैं, कभी कुछ होगा तो कौन जिम्मेदार होगा? यहाँ का नगर सेवक ही होंगे ना जिम्मेदार, लेकिन उनको कोई खबर नहीं कि हाँ भाई हमारी पब्लिक कैसी है, किस तरह से हम नगर सेवक बने तो किस तरह से मतलब अपने इलाका को संभाले, साफ सफाई कर, कोई व्यवस्था नहीं है। न कचरे की है, कहीं भी कचरा डालने के कभी भी साफ नहीं होगा, गटर तो समझो घर में भी आ जाता है, कोई उसका सफाई कुछ नहीं, मतलब जैसे लावारिस जैसा छोड़ दिया इस इलाके को। आपसे जानेंगे माता जी, कितने साल से यहाँ रह रही हैं? रह रहे हैं 40 साल से। 40 साल से। कितनी सारी दिक्कतें होती हैं इस इलाके में, क्या क्या समस्या है? लाइट भी नहीं है, पानी का समस्या है, यही तो सब चल रहा है। साफ सफाई कितना ध्यान दिया जाता है? कुछ बिल्कुल नहीं है, उसमें लाइट भी नहीं है, अंधेरा में जाना पड़ता है हम लोग को। जिस तरीके से और भी लोग हैं, हम उनसे जानेंगे कि और उनके इलाके में क्या क्या दिक्कतें हो रही हैं, क्या क्या समस्या है माता जी आपके इलाके में? बहुत समस्या है, तो इतना मच्छर लगता है, आजू बाजू एकदम कचरा कचरा है, बहुत समस्या है हम लोग के हाथों में। साफ सफाई वाले कर्मचारी आपके इलाके में आते हैं समय पे? लोग कहाँ अभी आते हैं, लोग पहले आते थे, अभी तो एकदम नहीं आते हैं लोग, नहीं तो साफ सुथरा नहीं रहता। चलो हम लोग घर में देखो ना कितना कचरा, अरे मच्छर है लोग आजू बाजू सब, तो आप देखे ना कितना गंदगी है। बिल्कुल, क्या कहना चाहती हैं माता जी, कितनी तकलीफ होती है? गली में संडास अब भी बनाया है, वो गली में खाली संडास बना के छोड़ दिया, पटिशन नहीं डाला। लेडीज लोग के लिए बहुत तकलीफ होती है, हम लोग के उधर जाना पड़ता है, उधर लाइन लगाओ 2 घंटा तभी उधर से आओ। एक तो पाँव में तकलीफ है, डोल नहीं पाती हूँ, इधर खड्डा हो गया, उधर रास्ता नहीं बनाया कुछ, हाँ गटर भी टूट गया, गटर का पानी हमारे दरवाजे पर रुक रहता है, उधर निकलता नहीं है, कोई सुनवाई नहीं है। नगर सेवक से बोलो तो बोलता है कि क्या करूं अभी। इस तरीके से लोग अपनी समस्या उनके पास ले जाते हैं तो वो केवल उन्हें सांत्वना देते हैं या उन्हें वहां से भगा दिया जाता है। ऐसी कई दिक्कतें जो हैं यहाँ पर लोगों के साथ बनी हुई हैं। लगातार हम रुकते हैं यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होंगे। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। इस समय हम उल्लासनगर उस इलाके में हैं जहां पर लोग अपनी समस्याओं से हमें रूबरू कराने की कोशिश कर रहे हैं। अंकल, आपसे जानेंगे कितने साल से आप यहाँ पे रह रहे हैं? 40 साल। 40 साल से रह रहे हैं। क्या क्या दिक्कतें आपके इलाके में अब तक आपने देखा है? किस तरीके से लोग यहाँ पर आपकी समस्याओं को सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं? अरे बाबा, इथे समस्या आहे। पाणी 4-4, 5-5 दिवस पाणी येत नाही। इथे लोकांना समजवता आम्हाला नाकेदम येतो। बाबा आज नहीं तो कल आएगा, कल नहीं तो परसों आएगा, पण करणार काय आता? हे कोणी लक्षच घालत नाही। जिस तरीके से आपसे जानेंगे, जिस तरीके से आप लोग पानी वगैरह इकट्ठा करके रखते हैं, तो जैसे 4 दिन में 5 दिन में पानी आता है, तो पानी किस तरीके से आप लोग इकट्ठा करते हैं? हाँ मैडम, ये तो सबसे अच्छा बात आपने पूछा और हम भी बताने के लिए भूल गए थे। पानी जो हमारे पास आता है 3 दिन में 4 दिन में जो पानी आता है, उस पानी में कीड़े पड़ जाते हैं और वो पानी अब जब कीड़े पड़ गए हैं तो उसको हम लोग क्या करेंगे? अभी पानी अगली बार तो कब आएगा मालूम नहीं, तो उसी को हम लोग इस्तेमाल करने के लिए मजबूर हो रहे हैं। या तो उसको गर्म करना पड़ रहा है या उसको छानना पड़ रहा है। तो इस तरह से हम लोग उस पानी को पीने के लिए और अपना रोज़ के जो इस्तेमाल करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो ये सबसे बड़ी खतरा हम लोग के लिए, बच्चे बीमार पड़ने लग गए। अब हम लोग क्या करें? अब सबसे बड़ी बात तो हाँ, इस तरह से बहुत सारे कंप्लेंट हुए। अभी टाइफाइड वगैरह का शिकायत भी हमारे एरिया में हुआ है, डेंगू का भी हुआ है। और इन पानी की वजह से, पानी इकट्ठा करने की वजह से मच्छर जो है बहुत पैदा हो रहे हैं। अभी सारे पानी तो हम लोग एक जगह पे इकट्ठा करते नहीं, अलग अलग जगह पे इकट्ठा करते हैं, जिससे वहाँ पर मच्छर वगैरह पैदा ज़्यादा हो रहे हैं। इस तरीके से बीएमसी ने ऑर्डर पास किया था कि हर इलाके में जो है सही समय पे हर दिन वहाँ पर जाके दवाई का छिड़काव किया जाएगा। जिस तरीके से डेंगू, चिकनगुनिया या मलेरिया जैसी जो बीमारियाँ फैल रही थी, उसे रोकने के लिए इस तरीके की रोकथाम की योजना जो है बीएमसी द्वारा की गई थी। आखिर उसकी योजना कहाँ तक सफल हुई है, हम इनसे ही जानेंगे। कमलेश जी, ये बताइएगा, कितना आपके इलाके में मच्छरों के छिड़काव के लिए
आते हैं बीएमसी वाले दवा छिड़काव करने? मैडम बीएमसी नहीं, हमारे यहाँ यूएमसी है और यूएमसी वाले तो कभी नहीं, हमारे इधर मच्छर के लिए तो कभी नहीं आते हैं मच्छर के लिए। और मच्छरों में यहाँ कम से कम 10 से 15 पेशेंट डेंगू के निकल चुके हैं। ये मैं उन्हें जो हमारे यहाँ स्वास्थ्य विभाग के उन्हें मैंने कंप्लेन भी दिया, तो कंप्लेन के दिन खाली क्या आते हैं, बस आके उधर पाउडर छिड़क देते हैं और मच्छर की दवा छिड़क देते हैं, बस इतना काम करके चले जाते हैं। लेकिन ये पानी जो समस्या हम स्टोर करते हैं 10 दिन से 12 दिन 5-5 दिन 6-6 दिन स्टोर करते हैं, स्टोर करने के बाद भी 10-10 दिन अगर 5 दिन स्टोर किए पानी में मच्छर पैदा होते हैं। और डेंगू मच्छर जो सबसे ज़्यादा साफ पानी में होते हैं, जो हम लोग स्टोर करते हैं सबसे ज़्यादा, और डेंगू पेशेंट यहाँ सबसे ज़्यादा निकल गए। टाइफाइड मलेरिया आज के डेट में यहाँ अगर 1000 घर हैं तो 500 घर में टाइफाइड मलेरिया अगर ब्लड टेस्ट किया जाएगा तो ये रोग यहाँ पैदा हो रहा है। और सबको यहाँ दवा खाने में के चक्कर मारने पड़ते हैं और ब्लड टेस्ट करते हैं और उन्हें टाइफाइड और मलेरिया होते हैं। पानी की वजह से सबसे बड़ी समस्या यहाँ पानी की है। मैंने 4 से 5 बार अर्जी दे चुका है महानगर पालिका में कि यहाँ सफाई की जाए। सफाई के नाम पे अगर मैं उन्हें अर्जी दूंगा वो आके मुझे बोलते हैं भाई इन्होंने कंप्लेन किया। ये मुझे दादागिरी दिखाया जाता है कि भाई इन्होंने मेरे नाम पे कंप्लेन किया, फला ने इन्होंने कमलेश यादव जी ने कंप्लेन किया कि बोलते ये सफाई नहीं करते, ये नहीं करते हैं, ये अपने जो इनके जो ऊपर के लोग हैं उनको कंप्लेन करते हैं। कहा जाए कि लगातार जो है बीमारियों का भंबार जो है यहाँ पर लगातार बढ़ता जा रहा है। और भी लोग हैं, दीपक जी आपसे जानेंगे, ये हमारे संवाददाता हैं दीपक जी, उल्लासनगर में कई सालों से काम कर रहे हैं। हम उनसे जानेंगे कि आप जब यहाँ पर सर्वे कर रहे थे तो क्या क्या इलाके में दिक्कतें आपको मिली? जैसे कि मैंने इस इलाके में जब सर्वे किया तो देखा गया यहाँ पे मोस्टली यहाँ पे प्रॉब्लम था यहाँ पे यूरिनल और टॉयलेट का। यहाँ की जो महिला है यहाँ पे सुरक्षित जगह पे टॉयलेट में नहीं जा पाती है। और दूसरी यहाँ पे की समस्या है पानी। यहाँ पे इनको 8-8 10 दिन के बाद पानी आता है, वो भी पानी आता है गटर का पानी आता है और शुद्ध पानी नहीं रहता है। और ये जो पानी जो स्टोर करके रखते हैं, स्टोर करने के बावजूद उसमें जैसे आज की बताया कि पब्लिक ने कि यहाँ पे डेंगू जैसे मलेरिया जैसे जो बीमारियाँ हैं वो जो फैलती हैं। और मोस्टली कि यहाँ पे जो शुद्ध पानी होता है वो शुद्ध पानी में ये मलेरिया हो जाती है। तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि यहाँ के यूएमसी ने यहाँ पे ध्यान दे और वार्ड समस्या जो है कि यहाँ पे निगरानी से जो साफ़ सफाई रखे और जो भी लोगों की समस्या है वो सुलझाने की कोशिश करे, यही मैं उनसे निवेदन देना चाहूँगा। ये बिल्कुल जिस तरीके से और भी लोग हैं, महिलाओं से जानेंगे क्योंकि घर में वही सबसे ज़्यादा समय जो है बिताती हैं। हम उनसे जानेंगे जब पानी आता है माता जी तो कैसे आप इकट्ठा करके रखते हैं? जैसे 2-2 दिन 3-3 दिन में पानी आता है तो कैसे रखते हैं उसे? पूरा टोप में भर के वो बाल्टी में भर के माना वो डब्बा में भर के ऐसे भर भर के रखते हैं और उसके बाद उसको अपना जो काम रहता है उसे करते हैं। जिस तरीके से कहा जा रहा है उसमें कीटाणु भी मिलते हैं तो कैसे उसे क्या करती है? तो पानी में बहुत कीड़ा आते थे, पहले बहुत कीड़ा आता था। हम लोग छान के पानी और उसको इतना कीड़ा रहता था कि हम लोग भर के नहीं और दिखाते हैं फिर भी कोई सुनवाई नहीं होता था। बिल्कुल। आप किस तरीके से पानी इकट्ठा करके रखते हैं? भर के रखती हूँ मैडम, 2 दिन 3 दिन का भर के रखती हूँ। कभी कभी तो उसमें इतने कीड़े आते हैं कि हम लोग को वो पानी फेंकना पड़ता है। और इतना बास मारेगा कि वो पानी पीने लायक नहीं रह जाता है। बिल्कुल। जिस तरीके से पानी में जो पीने का पानी वो इकट्ठा करते हैं उसमें भी बदबू आती है कि उसे फेंकना पड़ता है। पानियों में भी उन्हें कीड़े की संख्या मिलती है। आपसे कैसे रखते हैं पानी इकट्ठा करके? सही मैडम, जैसे अभी बहन ने बताया कि हम लोग डब्बे में टोप में ऐसा भर के रखते हैं, उसके बाद उसमें कीड़े पड़ जाते हैं तो फेंकना पड़ता है। फिर पीने के लिए भी सोचना पड़ता है कि पियेंगे क्या हम लोग, यही सब समस्या रहती है उसमें पानी के लिए। और यहाँ कोई आता भी नहीं कि हाँ भाई उसमें दवा डालें या उसको सफाई करें, कोई भी सुनता नहीं हम लोग। आप लोग इसकी कंप्लेंट वगैरह देते हैं जाकर? हाँ, अब बीच में तो पाइप फट गया था तो उसमें रेती कीड़े और वो केचुआ जो आता है, केचुए भी पानी में आ रहे थे। फिर हम लोग सूंघ के पानी भरते ही नहीं थे, फेंक देते थे। तो किस तरीके से फिर जब पानी फेंकना पड़ता तो बाकी दिनों के लिए आप लोग कैसे मैनेज करते हैं? मंगाते हैं फिल्टर वाला पानी पीने के लिए और कपड़ा वगैरह जो है वो रख देते हैं, 2-4 दिन के बाद धोते हैं। फिर यहाँ का देखिए आप, हफ्सा भी बिगड़ा हुआ है, नगर सेवक को भी नहीं बनाते कि हाँ भाई वो बना दे तो हमारा ऊपर का काम चले। जैसे कपड़े के लिए हो गया, नहाने का हो गया, वो भी कुछ नहीं सुनते हैं। ऊपर भी लगाए हैं हफ्सा, वो भी देगा 2-4 बाल्टी पानी, वो भी छोड़ देता है। पता नहीं कैसे उसमें बोरिंग किए हैं कि क्या किए हैं, वो भी चलते चलते बंद हो जाता है। तो यही सब समस्या है हमारे लिए। जी बिल्कुल। माता जी आप किस तरीके से पानी इकट्ठा करके, उसमें कीड़ा उड़ा भी आता है तो पानी रखते हो या फेंक देते हो? नहीं, फेंक देती हूँ। पानी जो बास मारेगा तो क्या करेगा, कुछ काम में नहीं आता है, फेंक देते हैं पानी। हम लोग बास मारते हो तो ना घर में पोछा मार सकती हो, ना कपड़ा धो सकती है, क्या करेगा, फेंक जाता है।
अभी कितना बर्तन घर में रखेगी कि मैंने हफ्ता में 2 दिन पानी मिलेगा तो कितना बर्तन में पानी रख के इकट्ठा करेगा। जिसके घर में 10 परिवार है वो कितना बर्तन रखेगा घर में, हफ्ते में 2 दिन पानी आएगा तो। जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये समस्या उनकी लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि वो पानी जो है उन्हें इकट्ठा करना पड़ता है। अगर वो पानी साफ सुथरा नहीं होता तो उन्हें फेंक के वो बाहर से पानी जो है खरीद कर लेकर आती है। सुनील, आप जब इस इलाके में रहते हो तो क्या क्या दिक्कतें आप लोग ने झेला है अब तक? अभी तक हम लोगों ने ये झेला है कि यहाँ पे काफ़ी रोडों की समस्या है यहाँ पे, और यहाँ पे पानी की समस्या, जो कि यहाँ पे पानी 4-4 5-5 दिन पानी ठीक से आता नहीं। जो भी पानी आता है कीड़े वगैरह, यहाँ पे देखिए टाकी, यहाँ पे टाकी ऐसे फेंका गया हुआ है, वो भी कोई काम का नहीं है यहाँ पे। जो यहाँ के जो नगर सेवक है, आमदार भी यहाँ पे देखने को नहीं आते। गरीब जनता किस तरह यहाँ पे हर इलेक्शन जब भी आता है यहाँ पे वोट मांगने चले आते हैं, हाथ जोड़ के हमें वोट दीजिए। जब इनको वोट मिल जाता है, जब उनके ऑफिस में जाते हैं कि हमारा ये समस्या सुने, उनको ऑफिस में समस्या सुना नहीं जाता है। अच्छा, जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि वोट जो है वो खरीद कर लाते हैं, इसके लिए जो है अब वो यहाँ पर काम नहीं करेंगे, ऐसी चीज़ें सुनने मिलती हैं। यहाँ के आम जनता का कहना है ऐसी बात तो है, लेकिन आम जनता भी क्या करे, अब कहाँ जाए, किसका दरवाज़ा खटखटाए। अभी नगर सेवक के पास जाए या कहीं और जाए, उनको सुनाई नहीं होती है, कहाँ जाएगा आदमी। अभी देखें यहाँ पे सड़क हादसा, वो इतना भी बड़ा हादसा को अपन आगे भी जाएंगे, काफ़ी वहाँ पे 17 सेक्शन काफ़ी पहले भी है कि हादसा हुआ तो बहुत बड़ा, वहाँ भी रोडों की समस्या है, काफ़ी दुकानें वहाँ पे तोड़ी गई वगैरह सब, इसके बारे में। बिल्कुल, जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि लगातार लोगों की समस्या जो है बनी हुई है। 5 सालों में यहाँ पर वोटिंग के लिए लोग आते हैं, लेकिन केवल बातों से उनको बहलाया जाता है, वादा किया जाता है, लेकिन वादा ये पूरा नहीं किया जाता है। जनता अब उन्हें सबक सिखाएगी। इस तरीके का वादा जो है जनता ने उनको किया है। आज के लिए बस इतना ही। कल किसी और इलाके में अन्य समस्याओं के साथ आपके सामने होंगे। मुझे और मेरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।